विशाल खबर चैनल के सभी दर्शकों को अनिल अयान का नमस्कार। और कवि सम्मेलन की आज की कड़ी में हम फिर से हाजिर हैं अपनी नई कविताओं के साथ। मित्रों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि हम सब तीज का त्यौहार मना रहे हैं। पौराणिक कथाओं के अनुसार, पौराणिक मान्यताओं के अनुसार यह माना जाता है कि आज के दिन भगवान शिव और देवी पार्वती का विवाह हुआ था। आज के दिन का महत्व सुहागिन स्त्रियों के लिए बहुत है। यही वजह है कि हर एक वर्ष सुहागिन स्त्रियां अपने जीवन साथी के लिए व्रत रखती हैं। इस त्यौहार को लेकर विभिन्न साहित्यकारों ने, विभिन्न कवित्रियों ने, कवियों ने अपने अपने मनोभावों को कविताओं के रूप में प्रस्तुत किया है। आज के कवि सम्मेलन में हम आनंद लेंगे सतना जिले की दो कवित्रियों की कविताओं के गीतों का, जिन्होंने अपने गीतों और कविताओं के माध्यम से तीज, जीवन साथी, हमसफ़र जैसे विषयों पर सुमधुर गीत लिखे। आज के इस कवि सम्मेलन में हमारे स्टूडियो में उपस्थित हैं सतना जिले की तो जानी मानी कवित्री ममता श्रवण अग्रवाल अपराजिता जी और ममता सिंह जी। विशाल खबर चैनल की तरफ से मैं आप दोनों कवित्रियों का स्वागत, वंदन और अभिनंदन करता हूँ। ये चार पंक्तियाँ कुछ इन कवित्रियों की कविताओं की वानगी के लिए है कि जीवन साथी से जुड़ गई, जीवन साथी से जुड़ गई प्रेम प्रीत की डोर, जीवन साथी से जुड़ गई प्रेम प्रीत की डोर, वही निभाता चल रहा, वही निभाता चल रहा बन कर के चित चोर, वही निभाता चल रहा बन कर के चित चोर। और ईश्वर से है प्रार्थना, ईश्वर से है प्रार्थना शिव पार्वती का साथ, ईश्वर से है प्रार्थना शिव पार्वती का साथ। और हंसी खुशी चलता रहे, हंसी खुशी चलता रहे, ना हो दुख की बात, ना हो दुख की बात। इन्हीं मनोकामनाओं के साथ आज के इस कवि सम्मेलन में प्रस्तुत हैं ममता श्रवण अग्रवाल जी की कविताएं। आनंद लीजिए ममता श्रवण अग्रवाल जी की कविताओं का, गीतों का। नमस्कार साथियों, मैं ममता श्रवण अग्रवाल विशाल खबर को हार्दिक धन्यवाद देते हुए मैं आज अपना एक गीत प्रस्तुत करने जा रही हूँ हरतालिका तीज के शुभ अवसर पर। हरतालिका तीज हमारी हिंदू बहनों के लिए बहुत ही भाव का त्यौहार होता है, जिसमें हम अपना पूरा का पूरा मन अर्पण कर देते हैं। और इसी अर्पण भाव से लिखा ये मेरा गीत मेरे पतिदेव को समर्पित है, तो आपके समक्ष रख रही हूँ। आप सभी का स्वागत करते हुए मैं अपना गीत प्रस्तुत कर रही हूँ। मेरे गीत का जो शीर्षक है मेरे प्रियवर। ऐ मीत मेरे, ऐ प्रीत मेरे, ऐ मीत मेरे, ऐ प्रीत मेरे, तुमसे सुबह खिले, तुमसे शाम ढले, ऐ मीत मेरे, ऐ प्रीत मेरे, तुम हंसते रहो मैं हंसाती रहूं, गुनगुनाती रहूं, मुस्कुराती रहूं, जिंदगी में नए गीत गाती रहूं, ऐ प्रीत मेरे, ऐ मीत मेरे। ये तो जीवन मेरा तुमसे रोशन हुआ, ये तो जीवन मेरा तुमसे रोशन हुआ, हाँ वो तुम ही तो थे जिसने मन को छुआ। ये तो जीवन मेरा तुमसे रोशन हुआ, हाँ वो तुम ही तो थे जिसने मन को छुआ। तुम खुशबू सजन फैलाते रहो,
तुम खुशबू सजन फैलाते रहो, मैं खुशबू से तेरी नहाती रहूं, गुनगुनाती रहूं, मुस्कुराती रहूं। ऐ प्रियवर मेरे, ऐ प्रियवर मेरे, तुम हो प्रीत मेरी, तुम हो प्रीत मेरी, तुमसे जीत मेरी, जो रब ने बनाई हो रीत मेरी। तुम हो प्रीत मेरी, तुमसे जीत मेरी, जो रब ने बनाई हो रीत मेरी। इन रस्मों को प्रिय तुम निभाते रहो, इन रस्मों को प्रिय तुम निभाते रहो, इन रस्मों को मैं भी निभाती रहूं, गुनगुनाती रहूं, मुस्कुराती रहूं, जिंदगी में नए गीत गाती रहूं। ऐ प्रियवर मेरे, ऐ प्रियवर मेरे, मेरे साथी तू है ये जीवन मेरा, मेरे साथी तू ही है ये जीवन मेरा, तू साथ है तो सब साथ मेरे, मेरे साथी तू ही है ये जीवन मेरा, तू है साथ मेरे सब साथ मेरे, तू चलता रहे मैं चलती रहूं, तू चलता रहे मैं चलती रहूं, दे हाथों में तेरे ये हाथ मेरे, तेरी राहों में आए न काटा कोई, तेरी राहों में आए न काटा कोई, मैं पलकों से कांटे हटाती रहूं, गुनगुनाती रहूं, मुस्कुराती रहूं। ऐ प्रियवर मेरे, ऐ प्रियवर मेरे, मैं हूँ गीत तेरा, मैं हूँ गीत तेरा, तुम हो साज मेरे, मैं हूँ गीत तेरा, तुम हो साज मेरे, तुम थे कल भी मेरा, तुम हो आज मेरे, मैं हूँ गीत तेरा, तुम हो साज मेरे, तुम थे कल भी मेरा, तुम हो आज मेरे, तुम सपनों को यूं ही सजाती रहो, तुम सपनों को यूं ही सजाती रहो, मैं सपनों में लोरी सुनाती रहूं, गुनगुनाती रहूं, मुस्कुराती रहूं, जिंदगी में नए गीत गाती रहूं। ऐ प्रियवर मेरे, ऐ प्रियवर मेरे, ये है जीवन का गीत, ये है जीवन का गीत, सुन लो मेरे मन में, ये है जीवन का गीत, सुन लो मेरे मन में, साथ तेरा मिला मैं चलती रही, साथ तेरा मिला मैं चलती रही, खुशियों से ये दामन भरती रही, तुम जीवन की कलियां खिलाते रहो, तुम जीवन की कलियां खिलाते रहो, मैं बगिया तुम्हारी सजाती रहूं, मुस्कुराती रहूं, गुनगुनाती रहूं। ऐ प्रियवर मेरे, ऐ प्रियवर मेरे, चली जब ये हवा, चली जब ये हवा, मुझको ऐसा लगा, चली जब ये हवा, मुझको ऐसा लगा, मन को बहला दिया, तन को सहला दिया, चली जब ये हवा, मुझको ऐसा लगा, मन को बहला दिया, तन को सहला दिया, तुम अरमा के पंख लगाते रहो, तुम अरमा के पंख लगाते रहो, मैं तो ख्वाबों में दुनिया सजाती रहूं। ऐ प्रियवर मेरे, ऐ प्रियवर मेरे,
ये सरलता तुम्हारी यूं भाती गई, ये सरलता तुम्हारी यूं भाती गई, और सहजता तुम्हारी लुभाती गई। ये सरलता तुम्हारी यूं भाती गई, ये सहजता तुम्हारी लुभाती गई। बन फरिश्ते तुम यूं ही तो चलते रहो, बन फरिश्ते तुम यूं ही तो चलते रहो। मैं कदमों में सजदा लुटाती रहूं, गुनगुनाती रहूं, मुस्कुराती रहूं, गुनगुनाती रहूं, मुस्कुराती रहूं। ऐ प्रियवर मेरे, ऐ प्रियवर मेरे, तुमसे सुबह खिले, तुमसे शाम ढले। ऐ प्रियवर मेरे, ऐ प्रियवर मेरे। धन्यवाद। उम्मीद है आपको ममता श्रवण अग्रवाल जी के गीतों का आनंद मिला होगा। वो बहुत ही सुमधुर गीत लिखती हैं और आने वाले भविष्य में भी हम उनके गीतों की बानगी सुनते रहेंगे, उनके गीतों का आनंद लेते रहेंगे। कवि सम्मेलन की अगली कड़ी में हमारे बीच में ममता सिंह जी हैं। ममता सिंह जी बहुत अच्छी गज़लें लिखती हैं, बहुत अच्छे गीत लिखती हैं। उनकी कविताओं के संबंध में ये 4 पंक्तियाँ मैं रखना चाहता हूँ कि पंक्तियाँ कुछ इस तरह हैं कि हम सफ़र हर सफ़र में साथ हो, हम सफ़र हर सफ़र में साथ हो, प्रीति के 2 बोल कह कर बात हो, प्रीति के 2 बोल कह कर बात हो। और या खुदा यह रोशनाई फैली रहे, या खुदा यह रोशनाई फैली रहे, इस सुबह के बाद ना कोई रात हो, इस सुबह के बाद ना कोई रात हो। ऐसी ही संभावनाओं, ऐसी ही उम्मीदों, ऐसी ही आशाओं के साथ आइए आनंद लेते हैं हमारे शहर की जानी मानी कवित्री ममता सिंह जी की कविताओं का। सबसे पहले तो विशाल खबर चैनल के दर्शकों को तहे दिल से आभार। आज मैं आपको यही बताना चाहती हूँ कि जब 2 अजनबी आपस में मिलते हैं, जान पहचान होती है, पति पत्नी के रूप में हर सुख दुख में वो साथ खड़े होते हैं और कैसे एक दूसरे के प्रति प्यार व विश्वास को तीज त्योहारों के माध्यम से आत्मीय बनाते हैं। तो चलिए, मैं ये सब जब 2 अजनबी आपस में मिलते हैं तो इसी को अपने कविता के फॉर्म में आपको बताना चाहूँगी। एक हवा के झोंके सा कोई, एक हवा के झोंके सा कोई नज़रों से ऐसे निखर गया, एक हवा के झोंके सा कोई नज़रों में ऐसे निखर गया, एक दस्तक हुई भीनी भीनी और वो अंतर मन में उतर गया। एक हवा के झोंके सा कोई नज़रों में ऐसे निखर गया, एक दस्तक हुई भीनी भीनी और वो अंतर मन में उतर गया। उसे क्या खबर वो पहली नज़र आज भी मेरे ख्वाबों में फबती है, उसे क्या खबर वो पहली नज़र आज भी मेरे ख्वाबों में फबती है। वो अलग बात है उसे याद नहीं, पर वो मेरे यादों में सजती है। मेरे ख्वाबों में रहने वाले, मेरे ख्वाबों में रहने वाले ऐ दोस्त मेरे जीवन साथी, न जाने कितना समय है बीत गया, पर उस पहली झलक की खुशबू अब भी मुझ में बाकी। मेरे ख्वाबों में रहने वाले ऐ दोस्त मेरे जीवन साथी, न जाने कितना समय अब तक बीत गया, पर उस झलक की खुशबू अब भी मुझ में बाकी। तेरी वो झलक मात्र ऐ दोस्त मेरे मुझ में आज भी नयापन भर जाती है, न चाहते हुए भी सोच मात्र सांसों में खुशबू सी खुल जाती है। तेरी वो झलक मात्र जीवन साथी मुझ में आज भी नयापन भर जाती है, न चाहते हुए भी एक सोच मात्र सांसों में खुशबू सी खुल जाती है। एक चमक गजब सी आँखों में, एक चमक गजब सी आँखों में, चेहरे पर नूर सी निखर आती है। मैं और क्या लिखूँ ऐ दोस्त मेरे, वो पहली मुलाकात आज भी याद आती है। मैं और क्या लिखूँ ऐ दोस्त मेरे, वो पहली मुलाकात आज भी याद आती है।
उस पहली मुलाकात के बाद वो अजनबी हमारे जीवन का हिस्सा बन जाता है, हमारे सुख दुख उतार चढ़ाव का सहभागी बन चुका होता है और जीवन के हर मोड़ पर और जीवन के छोर तक वो हमारे साथ साथ चलता है। तो मैंने इसे भी अपनी 2 लाइनों के रूप में पिरोया है। तो चलिए, एक उम्र और कहीं से कोई गीत गुनगुनाता है, एक उम्र और कहीं से कोई गीत गुनगुनाता है। हम सोचते ही रहते हैं और न जाने कब वो इस जीवन के सफ़र का जीवन मीत बन जाता है। एक उम्र और कहीं से कोई गीत गुनगुनाता है, हम सोचते ही रहते हैं और वो इस जीवन के सफ़र का जीवन मीत बन जाता है। न जाने कैसी मंजिल होगी, न जाने कैसा रह गुजर, न जाने कैसी मंजिल होगी, न जाने कैसा रह गुजर, ये सब कहाँ पता चल पाता है। पर उस हम सफ़र के साथ ये जीवन सफ़र आसान ज़रूर हो जाता है। नदी के 2 किनारे होते हुए भी एक ही बहाव में बह जाते हैं। न जाने किस दिशा से आए 2 पंछी अपनी एक नई दुनिया बसाते हैं। नदी के 2 किनारे होते हुए भी एक ही बहाव में बह जाते हैं। न जाने किस दिशा से आए 2 पंछी अपनी एक नई दुनिया बसाते हैं। एक दूजे के लिए ऐसा आपसी स्नेह सामंजस्य निभाना आ जाता है। हर अच्छा बुरा मीठा कड़वा सबके साथ जीना आ जाता है। एक दूजे के लिए ऐसा आपसी स्नेह सामंजस्य निभाना आ जाता है। हर अच्छा बुरा मीठा कड़वा सबके साथ जीना आ जाता है। कुछ ऐसी नोक झोंक कुछ कहाँ सुनी, रिश्तों में और भी मिठास भर जाती है। वो अलग बात है आज सब बड़े व्यस्त हैं, पर एक आत्मीय स्पर्श भी सारे दिन की थकान पल भर में ख़त्म कर जाता है। एक उम्र और कहीं से कोई गीत गुनगुनाता है, हम सोचते ही रहते हैं और न जाने कब इस जीवन के सफ़र का जीवन मीत मिल जाता है। तो इस तरह से जब 2 अजनबी पति पत्नी का निर्वाह करते हुए जीवन के सफ़र में आगे बढ़ते हैं तो बहुत जगह सामंजस्य निभाना पड़ता है, एक दूसरे के साथ निभाना पड़ता है, एक दूसरे की कमियों को अच्छाइयों को तहे दिल से एक्सेप्ट करना पड़ता है। तब जाके जीवन की गाड़ी कहीं जाके आगे चलती है। और ये 2 अजनबी 2 लोग जब आपस में निवाह करने लगते हैं तो एक दूसरे के स्वास्थ्य के लिए, एक दूसरे के आगे बढ़ने के लिए, एक दूसरे की भलाई के लिए, एक दूसरे के जीवन सही रूप में जीवन निर्वाह के लिए भगवान से प्रार्थना करते हैं, उसे उत्सव के रूप में मनाते हैं। जैसे कि हम तीज, करवा चौथ और न जाने कौन कौन सा त्यौहार मनाकर अपने जीवन साथी के मंगल कामना की प्रार्थना करते हैं। तो कुछ लाइन मैं और जोड़ना चाहूँगी आज तीज के अवसर पे कि ये चूड़ी बिंदी कंगन बिछुआ छन छन पायल और ये कजरा, एक नूर सा झिलमिलाने लगा और शिव गौरी का प्रेम संवाद सुन हर जोड़ी प्रेम में नजर आने लगा। एक बार और, ये चूड़ी बिंदी कंगन बिछुआ छन छन पायल और ये कजरा, एक नूर सा झिलमिलाने लगा और शिव गौरी के प्रेम संवाद सुन हर जोड़ी प्रेम में नजर आने लगा। ऐसा प्रेम व इतनी संवेदना भला और कहाँ नजर आता है। हर रिश्ते समय के साथ भले ही बदल जाएं, पर ये पति पत्नी का रिश्ता जीवन के छोर तक जाता है। ऐसा प्रेम व इतनी संवेदना भला और कहाँ नजर आता है। हर रिश्ता समय के साथ भले ही बदल जाए, पर पति पत्नी का रिश्ता जीवन के छोर तक जाता है। माँ गौरी शंकर की मूर्ति बना हम उनकी भक्ति में डूब जाते हैं। बिना कुछ अन्न जल ग्रहण किए ही खुद को
असीम ऊर्जा से भरा हुआ पाते हैं। माँ गौरी शंकर की मूर्ति बना हम उनकी भक्ति में डूब जाते हैं। बिना कुछ जल अन्न ग्रहण किए ही हम उनकी भक्ति में डूब जाते हैं। ये प्रभु का आशीर्वाद ही तो है, ये प्रभु का आशीर्वाद ही तो है जो हम उनकी भक्ति में ऐसे लीन हो जाते हैं। हर हर बम बम, हर हर बम बम का बार बार जयकारा लगाते हैं। ये प्रभु का आशीर्वाद ही तो है जो हम उनकी भक्ति में डूब जाते हैं। हर हर बम बम, हर हर बम बम का बार बार जयकारा लगाते हैं, बार बार जयकारा लगाते हैं। तो दर्शकों, मैं चाहूँगी कि अगर आपको अच्छा लगे तो इसे सब्सक्राइब करें, लाइक करें और तीज त्यौहार को खूब धूमधाम से मनाएं। भगवान शिव गौरी की पूरे तामझाम से पूजा करें और आशीर्वाद लें। इसी के साथ तहे दिल से धन्यवाद। नमस्कार। दोस्तों, यदि आपको ये कविताएं पसंद आ रही हैं, आपको हमारी कविताएं कैसी लगती हैं, इसके बारे में अपने कमेंट जरूर दीजिए। इस कवि सम्मेलन को अधिक से अधिक लाइक और शेयर करिए और सब्सक्राइब करते रहिए विशाल खबर न्यूज़ चैनल।